I, Abhishek Pal, on behalf of CropCos, once again welcome you to another session of Fundamentals of Soil Science as per 5th Dean Committee, ICAR, New Delhi. So today we are going to have our 7th lecture and a very grand welcome to all of you. So we all know CropCos is one of the largest online education platform shaping you up to make the best out of your career in terms of your competitive exams and also undoubtedly for your semester preparations in agriculture and allied subjects. So these are our expert team of members and I think they needs no introduction today because they all are well introduced before and they all have taken a good place amid classes, amid session and amid all the students. Okay, so with continuation to our last class, we have the topics of soil forming processes, pedogenic processes, zonal and intrazonal processes. So I think you all have watched my last class. So today's class will go in a sequence. Basic process and fundamental processes, these topics we have covered up in the last class and today we will continue after that. Okay, so elevation, elevation, horizontalization and calcification. Up to here we finished in our last class. So today we will continue from pozzolization. Okay, so let us start our today's class. And yes, before starting, one piece of information I would like to say you is that please subscribe to our YouTube channel and also to our Telegram link for your best preparation to get daily quizzes, lecture sensations. Okay, and CropCos is also preparing lot many more special stuffs for you guys for your preparation and as per your need and demand. Okay, so please subscribe our YouTube channel and let us start our class. Okay, so yes, some topics you have asked, pozzolization, then we have lateralization and glissation. ये क्या है? These are zonal pedogenic processes. Okay, zonal means तीन टर्म है, zonal, intrazonal and azonal. So zonal means where time की जो बात है या अगर soil profile development की हम बात करेंगे तो there was sufficient amount of time provided for a well developed profile formation. Okay, pozzolization, lateralization and glissation. These three terms somehow they are having a link and also there is a difference among the three. Okay, so main pehle ek bar definition bataunga aap logo ko, uske baad main samjhaunga. Okay, so sabse pehle hum samajhte hain pozzolization kya hai. So pozzolization that basically means is removal of iron and aluminium. Okay, or to be more specific, removal of iron and aluminium oxides. Okay, as complex as with humans, क्योंकि in certain conditions the iron and aluminium oxide ये complex form करते हैं, एक ring-like structure form करते हैं with humans. Okay, so it is the process of removal of the iron and aluminium, that is Schottky oxides, often in complex with humans. Okay, from the upper level or upper horizon to the below horizon. Okay, और आप to be more specific आप बोल सकते हो A से B तक. Okay, so this is the definition of pozzolization. Second definition, lateralization. Lateralization का opposite है. There is accumulation of Schottky oxides, that is iron and aluminium oxides. Okay, and the silica is leached away. Okay, and last एक और definition मैं आपको बताऊंगा, that is glissation. So gliss means what? It means in a waterlogged conditions, that is a place which was
deprived of oxygen. What pe kya hua? There is reduction of iron. Okay, under anaerobic or waterlogged condition. Okay, with production of what will happen? Reduced soil mein kya kya color hoga? Maine aap logo ko bataya tha. Yes. Who can answer me? What will be the color of the soil in reduced condition? Yes, it may be blue. It may be bluish to light green. Okay, there may be some mottles, markings, or may not be. Okay, of ferromanganese mineral. Okay, so ये definition है तीनों चीज़ का and अभी हम start करेंगे porosilization से. Alright, so let us see. Porosilization में बताया गया है कि it is such a process which leads to the formation of pozzoles and pozzolic soil. Okay, so पहले हम समझ लेते हैं इस term को. Pozzole and pozzolic actually है क्या? बहुत सारे students को doubt होता है यहाँ पे आई नो. I have mentioned one line here. You can just take a reading. उसके बाद मैं समझाऊंगा. Pozzole जो है pod का मतलब है under and zola means ash. Means under means what? Under यहाँ पे layers की बात कर रहे हैं. Okay, under means B. O A B B lower horizon की बात कर रहा है. Okay, and ash like means वहाँ पे ash means not that ash what we are thinking. Ash मतलब यहाँ पे color की बात कर रहा है. Horizon की color की बात कर रहा है. Ash colored horizon. आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो color है. Photograph पे please ध्यान दीजिए आप सभी लोग. Please take a look. ये color देखिए. ये black भी नहीं है, white भी नहीं है. तो कौन सा color है ये? That is your ash colored. ओके, सो बेसिकली अभी मैं कॉन्सेप्ट समझाता हूँ. पोर्जोलाइजेशन इट इज नेगेटिव ऑफ कैल्सिफिकेशन. इसका मतलब क्या? जैसे हम लास्ट क्लास में कैल्सिफिकेशन पढ़ाई किए थे. कैल्सिफिकेशन मींस व्हाट? कैल्सिफिकेशन मींस देयर इज एक्युमुलेशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. बट पोर्जोलाइजेशन मींस दैट इज रिमूवल ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. ओके, रिमूवल ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट फ्रॉम द अपर होराइजन टू द लोअर होराइजन. ओके, सो सॉइल टैक्सोनॉमी में ये टर्म्स है पोर्जोल्स एंड पोर्जोलिक सॉइल. ओके, सो कैल्सिफिकेशन का ऑलमोस्ट रिवर्स टर्म और कॉन्सेप्ट आप मान के चल सकते हो, जिसमें नॉट ओनली कैल्शियम बट अदर बेसिस लाइक मैग्नीशियम. ओके, और भी जो भी बेसिक एलिमेंट्स प्रेजेंट है दे आर ऑल्सो leached out or removed. Leaching, leached down. Leaching मतलब क्या? Leaching means removal in solution from through the profile upper से lower तक. Removal in solution. Okay. So जो pozzolization का जो process है, this is basically acid leaching process. आप ये याद रखना. Okay. So acid leaching means mainly iron and aluminium. Okay. So कैल्शियम मैग्नीशियम बेसिस भी रिमूव होता है एंड ऑन द अदर हैंड जो आपका सिस्की ऑक्साइड है दे आर आल्सो लीच्ड आउट. कहां से कहां तक लीच होगा, कितने डेप्थ तक लीच होगा, दैट कंप्लीटली डिपेंड्स अपॉन द मोबिलिटी एंड एक और फैक्टर क्या है मैंने क्या बताया था, ऑन द परकोलेटिंग वाटर. ओके, ऑन द परकोलेटिंग वाटर. ओके, सो दिस मच is the basic idea about pozzolization. And pozzolization, it entirely leaches the complete solum, okay, of calcium and magnesium carbonates. Abhi hum baat karenge conditions ki, kis condition mein aapka pozzolization ka jo process hai, the soil forming process pozzolization, ye kis process mein operate karenge. So isko hum do teen angles mein study karenge. Sabse pehle hum dekhenge climate ke bare mein, iske baad hum dekhenge parent material के बारे में, then we'll see about vegetation. Okay, उसके बाद हम जो मैंने factor बताया था आपको कि iron sesqui oxide, leaching और translocation of sesqui oxide, उसके बाद हम उसके बारे में study करेंगे, then we will see the most important factor that is the need of us or even for the whole world, land use. अगर pozzole soil है, तो वो हमें in terms of agriculture, in what angles it will help us. ओके, सो जबरदस्त टॉपिक है, इंटरेस्टिंग है, कंसेप्चुअल है. ओके, सो आई होप आप सब वेट कर रहे हो जानने के लिए, सीखने के लिए. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद क्लाइमेट. ओके, सबसे पहले क्लाइमेट में आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है कोल्ड एंड ह्यूमिड क्लाइमेट. ओके, कोल्ड एंड ह्यूमिड क्लाइमेट इज
favorable for पोर्टुलाइजेशन प्रोसेस. ओके, कोल्ड आप समझ सकते हो, कोल्ड इज नॉट टेम्परेट, एक्सट्रीम कोल्ड भी नहीं है. अगर एक्सट्रीम कोल्ड है तो वहाँ पे सॉयल फॉर्मेशन कंप्लीट प्रोफाइल डेवलपमेंट नहीं हो सकता क्योंकि टेम्परेट कंडीशन है. सो दैट इज नॉट सुटेबल फॉर यू नो कंप्लीट प्रोसेस एग्जीक्यूशन एंड डेवलपमेंट ऑफ ए प्रोफाइल. ओके, कोल्ड मीन्स ठंडी. ह्यूमिड क्लाइमेट, ह्यूमिड मीन्स यू कैन अंडरस्टैंड, ह्यूमिड मतलब वहाँ पे जो रेनफॉल है या लाइक प्रेसिपिटेशन. ओके, दे आर मोर. ओके, वहाँ पे एक्सट्रीम एरिड या एक्सट्रीम ड्राई कंडीशन नहीं है. मीन्स इफ आप पॉजिटिव डिमांड से प्रेसिपिटेशन इज मोर. ओके, सो क्या होता है ऐसे कंडीशंस में, लीचिंग इट रिमूव्स द कैटायंस. ओके, लीचिंग इट रिमूव्स द कैटायंस. जैसे ही वेदरिंग हुआ है, आफ्टर वेदरिंग लीचिंग इट रिमूव द कैटायंस व्हिच आर बीइंग रिलीज बाय द प्रोसेस ऑफ वेदरिंग. ओके, सो क्लाइमेट में आप ये याद रखना, ये एमसीक्यू में पूछता है, एग्जाम है. ओके, एंड पोर्टुलाइजेशन जो है ये इन सर्टेन डिफरेंट कंडीशंस लाइक दिस कैन आल्सो बी एक्टिव इन ट्रॉपिकल कंडीशन. ओके, बट हो सकता है, बट कंप्लीट प्रोसेस कंप्लीट होना, सॉइल प्रोफाइल डेवलपमेंट होना, दैट डिपेंड्स. सो दैट लैक्स. ओके, देयर इज अ लैकिंग इन द कंप्लीट प्रोफाइल डेवलपमेंट इन higher altitudes. Okay, because वहाँ पे और भी अलग अलग pedogenic processes work करता है, so there is a competition. Okay, so वहाँ पे pedogenization अपना process complete नहीं कर पाता है in different condition, like specifically in higher altitudes. Okay, so next we have is parent material. So parent material में basically आपको बस दो ही word याद रखना है, siliceous and sandy. ओके, जिसमें आपका वल्नरेबल मिनरल्स का बहुत पुअर रिजर्व है. ओके, सैंडी एंड सिलिशियस पैरेंट मटेरियल, दे फेवर द प्रोसेस ऑफ पोर्टुलाइजेशन. ओके, ये पोर्टुलाइजेशन प्रोसेस को हेल्प करता है, एंड आल्सो इट फैसिलिटेट्स परकोलेशन, दैट इज परकोलेटिंग वाटर. मींस वाटर जो है वो सॉइल से सॉइल प्रोफाइल से ज्यादा पास होगा. ओके, अगर सैंडी मटेरियल, ऑब्वियसली सैंड का पोर स्पेस ज्यादा है, क्ले का पोर स्पेस कम है, सो ऑब्वियसली अगर पोर स्पेस मैक्रो पोर ज्यादा है तो द वाटर विल ड्रेन फास्ट. ओके, क्लियर. आगे बढ़ते हैं वेजिटेशन. वेजिटेशन में क्या है, बेसिकली एसिड प्रोड्यूसिंग वेजिटेशन, फॉर एग्जाम्पल कॉनिफेरस पाइन्स, बेटुला, क्यूसस. ओके, सो ये नाम आपको जस्ट जान के रखना है, इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ये एग्जाम में नहीं पूछेगा. बट कॉनिफेरस पाइन इंपॉर्टेंट है, ये मैंने बहुत सारे एग्जाम्स में देखा है पूछते हुए, बट आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछ सकता है फॉर कंप्रिहेंसिव आंसर्स और यू नो लाइक ब्रीफ आंसर्स. राइट अबाउट द कंडीशंस सपोर्टिंग पोर्टुलाइजेशन, एट दैट टाइम यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक एंड यू हैव टू मेंशन ऑल द पॉइंट्स व्हाटएवर आई हैव डिस्कस्ड एंड डिस्कसिंग राइट नाउ. ओके, एक और कंसेप्ट यहाँ पे क्या है जो आपको जानना है, कि इन लो कैल्शियम एंड एसिडिक एनवायरनमेंट बैक्टीरिया का जो पॉपुलेशन है वो कम है. अगर एसिडिक कंडीशंस प्रिवेल करेगा तो फंजाई विल बी डोमिनेटिंग, मींस द कंसेंट्रेशन और द पॉपुलेशन ऑफ फंजाई विल बी मोर व्हेयर एज द बैक्टीरिया विल बी लेस. ओके, एंड आर्थवर्म जो है, Earthworm that will be your, just one second, earthworm जो है, earthworm आपका वहाँ पे missing होगा. Okay, so this is the basic concept. ठीक है, earthworm missing होगा and fungi will be dominating in acidic condition. That much आप याद, इतना ही आपको याद रखना है यहाँ पे. ठीक है, अभी मैं आपको वो concept बताऊंगा that I have told you in like leaching and translocation of cesium oxides. Okay, what happens is, in such environment जहाँ पे microbial activity already limited है, okay, जैसे मैंने बताया कि bacteria कम है, okay, fungi is more, तो bacteria का population हमसे ज़्यादा होता. But in such case जहाँ पे bacteria is less and the microbes population are less, okay, under acidic condition, वहाँ पे polysaccharide production also declines. ओके, सब्सिक्वेंटली ब्रेकडाउन, जो ब्रेकडाउन होता है ऑर्गेनिक मैटर का वो भी घट जाता है. ऑब्वियसली घटेगा, अगर माइक्रोब्स नहीं है तो वो विल डीके, वो विल
डू द डिकम्पोजिशन वर्क. ओके, तो वहां पे क्या होता है, एज द डीके फेल्स टू टेक प्लेस प्रॉपरली एंड द आयंस जो भी प्रेजेंट है वो सॉल्युबल फॉर्म में प्रेजेंट है. ओके, तो ऑर्गेनिक एसिड्स जो वहां पे रिलीज होता है फ्रॉम यू नो रूट एक्सुलेट्स फंजाई एक्सेट्रा, वो ऑर्गेनिक एसिड आपका क्या करता है, जो भी आपका सिस्टिक ऑक्साइड है उसके साथ एक बॉन्ड फॉर्म करता है, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन कर लेता है. ओके, दे फॉर्म है कॉम्प्लेक्स. जब उस कॉम्प्लेक्स के ऊपर पर्कोलेटिंग वाटर आता है दैट इज बीइंग टेकन डाउन. ओके, दैट इज बीइंग टेकन डाउन एंड इनटू द लोअर हॉरिजन्स. ओके, सो व्हाट हैपेंस when the sesquioxides oxides in complex with the percolating water it goes down, it makes the soil solution acidic. Okay, so itna sahi hai, aapko itna yaad rakhna hai. And again in certain condition there is precipitation of sesquioxides oxides. Okay, and also the complete humification of organic matter, but that happens when precipitation kab hoga, jab percolating water is not sufficient to take it below at depths, तब जाके re-precipitation होगा, otherwise not. Okay, so this process is completely an acid leaching process. Okay, I hope आप सबको समझ में आया. Exam में क्या से पूछा जा सकता है, climate is important, parent material is important, vegetation is important, जो मैंने अभी concept बताया आपका sesquioxide oxide leaching का that is important, आपको याद रखना है. ठीक है, अब हम बात करेंगे लैंड यूज के बारे में. नाउ वी टॉक अबाउट द लैंड यूज जो सबसे इंपॉर्टेंट है. लैंड यूज मतलब फॉर एग्जांपल आप मान लो ब्लैक सॉइल है. सो व्हाट इज द लैंड यूज ऑफ ब्लैक सॉइल? यू कैन से ब्लैक सॉइल इज बेस्ट फॉर ग्रोइंग कॉटन, ब्लैक सॉइल इज हाईली फर्टाइल, ब्लैक सॉइल इज हैविंग अ गुड वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, ब्लैक सॉइल में पल्सेस का अच्छा रिटर्न आता है. ओके, ब्लैक सॉइल में आप ड्राईलैंड एग्रीकल्चर, जो ड्राईलैंड एग्रीकल्चर है उसमें सबसे डोमिनेंट सॉइल जो है वो ब्लैक सॉइल होता है. तो वहां पे आप मिलेट्स, सोरगम, उन क्रॉप्स का अच्छा ग्रो हो सकता है क्योंकि उनको ज्यादा पानी नहीं चाहिए. ओके, पल्सेस भी वो शॉर्ट ड्यूरेशन के होते हैं, उनको ज्यादा पानी नहीं चाहिए. क्लियर? सो अभी हम देखेंगे पोर्जोलाइजेशन के लैंड यूजेस क्या क्या है. सो बेसिकली पोर्जोल्स आर दे आर लेस फर्टाइल. Okay, they are having low fertility status. Plus, they are mainly used for forestry purpose. Okay, जैसे आपने ये सब जैसे आपका vegetation आपने देखा, coniferous pines, petiolus, ये कहाँ पे देखने को मिलता है? ये आपने कभी सुना है agriculture field में? No, these are forest trees and plants. Okay, so this process basically is enhanced. फॉरेस्ट ग्रो करने के लिए पैस्टियोस, ओके, और सिल्वीकल्चर, ये सब कंपोनेंट्स में पोर्टोलाइजेशन या लैंड यूज का ज्यादा वैल्यू है. ओके, सो एंड इन सम केसेस सम क्रॉप्स लाइक पोटैटोस देन ओट्स दे कैन आल्सो बी कल्टीवेटेड बट मेनली फॉर फॉरेस्ट एंड पैस्टियोस. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द लैंड यूज. चलो आगे बढ़ते हैं. इतना तक ही था पोर्टोलाइजेशन का पार्ट. ओके, आगे बढ़ते हैं. आगे नेक्स्ट वी हैव इज लेटराइजेशन. ओके, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है. लेटराइजेशन क्या है? मैंने आपको डेफिनेशन बताया था, सभी को याद है. जिनको नहीं है कोई बात नहीं, आल्सो अगेन लेटराइजेशन मींस हियर देयर इज एक्युमुलेशन ऑफ सेस्क्यूलो ऑक्साइड्स मींस आयरन एंड एल्युमिनियम ऑक्साइड्स. ऑक्साइड्स कहां से आया? After weathering, the ions they have reacted with oxygen. जब वो water के साथ react करेगा तब वो हो जाएगा hydroxides. Okay. So laterite is actually derived from the word later. Okay. Which means जिसका मतलब ही है आपका, आप यहाँ पे picture पे देख सकते हो. Please take a look into the picture. जिसका meaning ही है आपका brick. Okay. और tile. So ये basically it was applied to a group of high clay Indian soil in the Malabar Hills of Kerala. Okay, एक monument के construction के time पे that was being said. Okay, so जैसे हम
कॉन्सोलिडेशन को पढ़ते हुए आ रहे फैक्टर्स से, उसी फैक्टर से हम लेटराइजेशन को भी समझेंगे आज. ओके, सो बेसिकली लेटराइटिक सॉइल ये आपका केरला, त्रिपुरा, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, देन इन हाईली कर्नाटक में भी आपको मिल सकता है. ओके, वेस्ट बंगाल में आपको मिल सकता है जहाँ पे हिल्स है, ओडिशा में आपको मिल सकता है. सो दीज आर सम ऑफ द स्टेट्स, एंड महाराष्ट्र में भी आपको मिल सकता है. आई एम नॉट श्योर अबाउट महाराष्ट्र, बट आई थिंक कोंकण वहाँ पे आपका रेड सॉइल है. तो अगर रेड सॉइल है मीन्स एसिडिक, सो लेटराइट कम्स अंडर वन ऑफ द पैरामीटर्स अंडर एसिडिक ग्रुप, तो वहाँ पे प्रोबेबिलिटी है फॉल होने का. ओके, सो ये स्टेट्स में दिस पर्टिकुलर प्रोसेस इज डोमिनेंट. ओके, सो क्या होता है, ये एक पर्टिकुलरली होराइजन होता है जहाँ पे ड्यू टू लैक ऑफ मॉइस्चर एंड वाटर इट बिकम्स सो हार्ड एंड इट बिकम्स सीमेंटेड. ओके, सो दैट कैन बी यूज्ड एज ब्रिक्स फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग. ओके, सो वहां पे जो सेस्की ऑक्साइड का जो कंसेंट्रेशन है दैट इज 70-80%. ओके, एंड सेस्की ऑक्साइड मींस अगेन आयरन एंड एल्युमिनियम ऑक्साइड्स. ओके, सो उसका कंसेंट्रेशन होता है 70-80%. ओके, एंड द टोटल मास को जब 70-80% सेस्की ऑक्साइड है तब हम उस मास को हम बोलेंगे लैटराइट. एंड जो प्रोसेस वहां पे डोमिनेंट होगा at the favorable conditions of climate, parent material and vegetation, that we will call as lateralization process. Okay, so this process, it removes silica from the solum. Okay, instead of sesqui oxides from the upper layer, and it leaves sesqui oxides to concentrate in the solum. Okay, the sesqui oxides are left in the solum to concentrate, whereas silica is moved away. Okay, so abhi hum climate pe dhyan denge. Climate is your warm and humid tropical climate. Okay, aap pichle ka yaad rakho, isme tha cold and humid climate. Here we have cold tha ya tropical hai, is warm and humid climate. Rainfall is 2000 to 2500 millimeter rainfall, and continuous high temperature throughout the year is basically needed for the process of lateralization to exit. Okay, so ye process bahut zyada intense leaching hota hai yahan pe. Okay, and it favors the decomposition with higher increasing temperature. Okay, so parent material pe hum focus karenge. Parent material aap log ki picture dekhi, I think you can identify somehow that the parent material is basically, these are iron bearing minerals. Okay, iron bearing minerals means in the sense these are having Fe bearing minerals, pyroxene, amphibole, jo bhi aapka acidic parent material hoga, okay, ekdam rock scrap le lo, granite, okay, kaolinitic secondary clay mineral. Okay, so what will happen during the weathering, ye parent material se iron will be released during weathering. ओके, तब जाके ये आयरन क्या करेगा, सॉइल के ऊपर दिस आयरन दे विल कोट द पार्टिकल्स ऑफ सैंड सिल्ट एंड क्ले. ओके, दे विल कोट द पार्टिकल्स एंड इट विल इंपार्ट अ कैरेक्टर ऑफ रेड कलर टू द सॉइल्स. ओके, Fe2O3 हो सकता है, हेमेटाइट, लिमोनाइट, Fe2O, आयरन ऑक्साइड्स. ओके, ऑल दिस विल कोट द पार्टिकल्स ऑफ द सॉइल एंड रेड कलर होगा. ओके, सो ये क्वेश्चन कांसेप्ट है कि रेड कलर कैसे होता है. इट्स नॉट दैट रेड कलर इज नेचुरल, नो, यहां पे जो आयरन कंपाउंड्स है दे कोट द सॉइल पार्टिकल. ओके, सपोज आप मान लो ये आपका सॉइल है, सैंड है, सिल्ट है, क्ले है, तो आयरन कंपाउंड्स क्या करेगा, इट विल कोट इसके ऊपर एक रेड कलर का कोटिंग दे देगा. ओके, सो दिस विल मेक इट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ योर रेड सॉइल, रेड कलर. ठीक है, सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ lateralization, and this is what was important from the parent material point of view. Next important hai aapka vegetation. Okay, so in case of vegetation, the rainforest of tropical area, okay, the rainforest of tropical area, these are more important. Red soil mein, lateralized soil mein ek bahut bada problem ye hai is of phosphorus fixation. अगे जो रेड सॉइल, जो आयरन एल्यूमिनियम कंपाउंड है, वो क्या करते हैं, फास्फोरस को फिक्स कर लेते हैं, वो एक वहां पे
फास्फोरस को फिक्स कर लेते हैं. जस्ट इफ अगर ये फास्फोरस का फॉर्म है एसिड फॉर्म में, बेसिकली H2PO फॉर्म में फॉर्म होता है, तो वो क्या होता है, एल्युमिनियम फॉस्फेट या आयरन फॉस्फेट, ओके, उसके साथ इट रिएक्ट्स, ओके, एंड दैट पर्टिकुलर फॉस्फोरस इज नॉट देयर फॉर प्लांट अपटेक. तो ये फॉस्फोरस फिक्सेशन एक मेजर प्रॉब्लम है. एज अ रिजल्ट देयर इज फॉस्फोरस डेफिशिएंसी इन द प्लांट. ओके, सेकंड प्रॉब्लम ये है कि उसका फर्टिलिटी स्टेटस भी कम है एंड देयर इज लो कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी एंड फर्टिलिटी. ओके, सो दिस आर द टू थिंग्स. एंड अभी हम लैंड यूज के बारे में बात करेंगे. जैसे मैंने पोर्टलाइजेशन में बताया था, सो हाउ लेटराइटिक और लेटराइजेशन सोयल का कैसे लैंड यूज होता है. सो मेनली शिफ्टिंग एग्रीकल्चर मींस फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, और जिसको हम जूम कल्टीवेशन भी बोलते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट के एरियाज में ज्यादा प्रैक्टिस किया जाता है एंड वहाँ पे ट्राइब्स दे सिलेक्ट मल्टीपल क्रॉप्स, राइस भी वो लोग करते हैं, राइस भी वो लोग कर सकते हैं एंड मेनी अदर वेजिटेबल्स दे डू. ओके, सो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर इज प्रेवलेंट इन द नॉर्थ ईस्ट रीजन ऑफ द इंडिया, प्लस लो इंटेंसिटी ग्रेजिंग भी वहाँ पे होता है एंड सम प्लांटेशन क्रॉप्स, टी, कॉफी, रबर, ये तीन मेन हैं. कैशियो नट्स भी कहीं पे हो सकता है. सो ये क्रॉप से आपको याद रखना है कि कौन सा किसमें होता है. ओके, सो इन कंट्रेस्ट, अगर अभी मैं पोर्टुलाइजेशन लेटराइजेशन मैंने खत्म कर दिया, अगर मैं दोनों को कॉन्ट्रेस्ट करूँ तो पोर्टुलाइजेशन इन पोर्टुलाइजेशन आयरन एंड एल्युमिनियम आर लीच डाउन वेयर एज सिलिका इज लेफ्ट. ओके, सो ये आपका पोर्टुलाइजेशन एंड लेटराइजेशन. आयरन एंड एल्युमिनियम सेस के ऑक्साइड्स दे आर देयर इन द सॉइल एंड बाकी सब वो लीच आउट हो जाते हैं. ओके, सो दिस आर द बेसिक कॉन्सेप्ट्स. क्लाइमेट पेरेनपेंटल वेजिटेशन दोनों का आपको ध्यान से याद रखना है. यू कैन बी आस्क्ड इट इन एग्जाम. ओके, आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट वन एंड द लास्ट वन फॉर टुडे वी विल सी दिस इज स्पेसिफिक पेडोजेनिक प्रोसेसेस. ओके, बट सेम के अंडर में अभी हम देखेंगे इंट्राजोनल पेडोजेनिक प्रोसेस. अभी तक हम देख के आ रहे थे जोनल, अभी हम आगे इंट्राजोनल में. सो फर्स्ट इज ग्लीजेशन. सो ग्लीजेशन मींस डेवलपमेंट ऑफ ग्ली और ग्ली होराइजन. दैट मींस क्या होता है एक्चुअली, यहां पे मैं आपको कांसेप्ट समझाता हूं, फिर आप इस पिक्चर से आपको पूरा समझ में आ जाएगा. सो बेसिकली यहां पे व्हाट हैपेंस इज ड्यू टू वाटर लॉग कंडीशंस प्रिवेलिंग एंड ड्यू टू द लैक ऑफ ऑक्सीजन देयर इज अ ग्ली होराइजन फॉर्मेशन इन द लोअर पार्ट. ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो इस पिक्चर में, जस्ट शो यू, ये आपका ग्ले होराइजन है. ओके, ओके, सो ग्लेड कलर्ड फेसेस ऑफ पेट्स, ऑक्सीडाइज्ड कलर ऑफ इनसाइड पेट्स. सो कलर यहाँ पे इट्स नॉट विजिबल बट इट रिमेन्स लाइक दैट. जो भी आपके इनसाइड रूट के अंदर जो भी मोटल्स प्रेजेंट है इन देयर कैंस, वो भी आपका रेड कलर मोटल्स, मार्क्स, मोटल्स मींस मार्क्स, दे विल शो. ओके, सो ये किस कंडीशन में होता है. एक तो मैंने आपको बताया कि जब वाटर लॉक कंडीशन होगा, मींस वाटर इज लाइक स्टोर्ड, ओके, पानी बाहर नहीं जा पा रहा है. सेकेंडली लोअर टोपोग्राफिक पोजिशन लाइक डिप्रेशन लैंड्स, ओके, देयर इट कैन टेक प्लेस. ओके, जहां पे वाटर स्टैंडिंग है फॉर अ लॉन्गर अमाउंट ऑफ टाइम. ओके, लैक ऑफ एरेशन, ये दो फैक्टर है एंड उस इसी सॉइल को हम बोलेंगे व्हाट वी कॉल दिस सॉइल एज हाइड्रोमोर्फिक सॉइल. ओके, सो ग्राउंड वाटर फ्लक्चुएशन जब ज्यादा होता है व्हाट हैपेंस, इट शोज मॉडलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स, रेड एंड येलो रस्ट कलर्स आपको देखने को मिलता है ड्यू टू ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन. ओके, सो रेड मॉडल मींस रेड से आप समझ सकते हो कि वहां पे आयरन कंटेंट है ही है. येलो मींस आयरन जो है वो है बट वो हाइड्रेटेड कंडीशन में, लिमोनाइट, वहां पे देयर इज एडिशन ऑफ हाइड्रोजन. ओके, पेट्स इंटीरियर्स दे आल्सो हैव सम रेड लाइक कलर. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर ग्लीजेशन पार्ट. ओके, सो रिडक्शन ऑफ आयरन मेनली. ग्लीजेशन मींस it is the reduction of iron under waterlogged condition. बस इतना definition आप याद रखना, reduction of iron under waterlogged condition. Okay, अगर reduction हुआ
सारे कलर क्या आएगा, ब्लूइश ग्रीनिश लाइक दैट। ओके, अगर आपने इतना भी लिखा है एग्जाम में, योर आंसर इज स्टैंडर्ड, क्योंकि मैं जो भी आपको समझा रहा हूँ पॉइंट वाइज इट इज वेरी स्पेसिफिक एंड दिस आर वेरी मार्क कैरिंग। ओके, अगर इतना आपको समझ में आया, यहाँ से बहुत सारे एमसीक्यू क्वेश्चन बनेगा, आप सब यू कैन आंसर दैट। ऑलराइट, सो वी एंड हियर। ग्लिसेशन हमने देखा है आज, देन वी हैव सीन लेटराइजेशन एंड वी हैव सीन पोर्जोलाइजेशन। ओके, ये तीन आज हमने स्टडी किया। अगले क्लास में दिस पर्टिकुलर सीरीज ऑफ सॉइल फॉर्मेशन विल बी कंटिन्यूड एंड कंक्लूडेड इन आवर नेक्स्ट क्लास। सो टू स्टे ट्यून्ड, प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल, बोथ टेलीग्राम लिंक एंड यूट्यूब लिंक टू गेट अपडेट्स एंड स्टे कनेक्टेड। वी आर हियर एट योर सर्विस एंड वी विल प्रोवाइड यू एज पर योर नीड। जो आपको चाहिए हम वही आपको प्रोवाइड करेंगे। जो भी आपका क्वेरीज है, पॉइंट्स है, क्वेश्चंस है, डाउट्स है, प्लीज राइट टू अस इन द कमेंट सेक्शन और यू कैन ऑल्सो टेक्स्ट इन आवर टेलीग्राम लिंक एंड प्लेस योर व्यूज सो दैट वी कैन ट्राई आवर बेस्ट टू सॉल्व योर क्वेरीज एंड ट्राई आवर बेस्ट टू मेक यू रीच योर डेस्टिनेशन। ओके, थैंक यू फॉर द सेशन। Thank you, everyone.